आज एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ आपको दिखाने वाले हैं। ये ट्रक देख रहे हैं, आपको ट्रक दिखाता हूँ, फिर मैं बाद में बताऊँगा कि इस ट्रक का काम क्या है। ये साहब ने हमें बताया है, ये ट्रक है और कैन यू होल्ड इट फॉर मी 1 मिनट या और ये ट्रक देखें आप, ओहो क्या ट्रक है, वाह। आप इसका इंटीरियर देखें, वाह ज़बरदस्त। तो पीछे ये देखें बैक साइड भी लगाया हुआ है, ज़बरदस्त है, लग रहा है कह रहा वाहन है, लेकिन अब मैं जब आपको इसका मकसद बताऊंगा ना तो आप लोग हैरान हो जाएंगे। इसका मकसद ये है, ये जितना भी ये असल में वैसे यूज़ होता है, अच्छी ज़ुबान में अगर हम इस्तेमाल करें तो ये सीवरेज के लिए यूज़ हो रहा है, ठीक है। शिप की जो सीवरेज है उसका सारा जो वो निकालते हैं लोग और फिर ये आगे जाके डिस्पोज ऑफ करते हैं। तो हमारे यहाँ अगर आप देख लें, कचरा उठाने वाला ही जो ट्रक होता है, वो कचरा उठाने वाला ट्रक ही कितना गंदा होता है अपने तौर पे, और इनका जो है वो सीवरेज का पानी या सीवरेज का जितना भी वेस्टेज होता है वो निकालने वाला जो है वो आप देखें ट्रक ही कितना खूबसूरत है। तो बहरहाल सफाई में से ईमान है और ये हमारा भी ईमान है कि अगर हम यानी एक ऐसा काम, सफाई के काम के लिए जो यूज़ चीज़ें हो रही हैं उनको कितना साफ़ सुथरा रखा जा रहा है, उससे अंदाज़ा होता है कि सोसाइटी जो है वो कैसी है और हमारा कल्चर कैसा है। बहरहाल ये आज एक जगह विज़िट था तो आपको मैंने कहा दिखाऊं, एक अच्छी चीज़ है। तो हमारी गवर्नमेंट को भी सोचना चाहिए। बहुत अच्छा है, वेरी नाइस। ये यमन से एक दोस्त है हमारे, इन्होंने भी इसकी बहुत तारीफ़ की है। हाउ डिड यू फाइंड इन यमन, आई मीन इफ़ यू सी द यू नो दिस ट्रक और समथिंग for taking out your substance, you know, the sewerage. So how do you find in your country? We don't have such case. You don't have such type of trucks? I mean, not this kind of trucks. Of course, we have other types of trucks. Yeah. The orange one. Orange one, but yeah. It's not luxurious like this one. Luxurious and you see the cleanliness, okay? It is outclass. It is outstanding. It is. It is. So Yeah. nice. Anyway, thank you so much. What ये दो बंदे हैं जो ये काम करते हैं, देखते हैं, ठीक है। Hats off. Take care. Yeah. Sorry. What about in Pakistan? Same thing. Pakistan, yeah. I have explained each and everything about the Pakistan. It is too dirty. Even the truck or the trawler, whatever actually taking out the substance, taking out the sewage substance. It is horrible. It is pathetic. Same. Yeah. But here you see, the truck. It's like a hotel. Yeah, it's like a hotel. It's like, you just see the cleanliness. Yeah, it is itself. Explaining that how cultured they are and how they value about the cleanliness. Yeah. Anyway, take care. Yeah. Okay. जी, फिर बाद में बात होती है। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।